ये कहानी किसकी है? ये दास्तां उसकी है, उसकी किसकी? शून्य में चित्कारती सवाल का जवाब शायद कहीं ना कहीं हम सबके अंदर दफन है। क्या हो जब हमें ये पता चले कि जिस लिबास में देखा था हमने ख्वाब रंग भरी जिंदगी का, उसी में ही छिपी हमारी सफेद कफन है। ये दास्तां कुछ ऐसे शुरू हुई थी जब एक दिन सीढ़ियों से हौले हौले अपने कल को पीछे धकेलते हुए जा पहुंची वो अपने घर के छत के आखिरी छोर पर। वो खुद बेखबर थी इस बात से कि यहाँ से सच में कोई शुरुआत होनी है या आ पहुंची है वो अपनी जिंदगी की आखिरी मोड़ पर। आज उसके थर्राते और घबराते कदम उसे यहाँ तक खींच लाए थे। लाचारियों में झुलस चुकी उसके अस्तित्व के कुछ खोखले से हो चुके साए थे। कुछ आवाज सिसकियों की भी थी, कुछ अधूरे रह गए उन मर्जियों की भी थी। सिसक तो वो उस दिन भी उठी थी जब वो अपने नए आंगन के साथ अपनी नई जिंदगी संवारने आई थी, पर उन सिसकियों की वजह कुछ और थी और आज की सिसकियों की वजह कुछ और। चढ़ते धूप के तपिश में खालीपन में ताकती उसकी आंखें तो शांत थी, पर उसका पूरा बदन रो रहा था। उसका कोरा होता आज का पन्ना बरबस कल की तस्वीरों में खो रहा था। वो कल जब हर रोज वो अपने अर्श से फर्श को इस उम्मीद से साफ करती कि ना जम जाए उसके नए रिश्तों पर कोई धूल। हर रोज खाने में खुशबूदार जायका वो इस छोटी सी चाहत के साथ डालती थी कि ना जाए फरिश्ता उसकी इस नई जिंदगी में अपनी बरकत की महक मिलाना भूल। लेकिन उस मासूम को क्या पता था कि उसकी किस्मत कब का उसे खेल कर छोड़ चुकी है और अब उसकी जिंदगी खुद को एक अलग ही रुख की ओर मोड़ चुकी है। जिन नजरों के बीच वो रहती थी वो उन्हीं को खटकती थी। उसकी चाहते, उसकी ख्वाहिशें, उसकी हस्ती, सब कुछ उससे छिन चुकी थी। और फिर उसकी बेजार किस्मत उसे उठाकर एक घुप अंधेरे में हर रोज ला पटकती थी। नोची जाती थी, रौंदी जाती थी, मारी जाती थी, दुत्कारी जाती थी। वजह लाख कोशिशों के बाद भी वो मासूम जान तलाश नहीं पाती थी। लगता था भगवान भी अनजान बना उसकी मासूमियत की धज्जियां उड़ते देख रहा होता था बेपरवाह। जब होती थी उस मासूम की रूह एक बेशुमार दर्द में करा। कुछ अरसों बाद यूं हुआ कि चीखती नहीं थी वो अब, क्योंकि गले की छिली नसें उसे ज्यादा तकलीफें देने लगती थी। रोती नहीं थी वो अब, क्योंकि आंखें उसकी अब खाली पड़ चुकी थी। आंखों के नीचे गड्ढे से आ गए थे शायद, और उनमें निशानियां कुछ काली पड़ चुकी थी। और फिर अचानक से उन हवा के झोंकों ने कुछ बूंद दे उसके शुष्क आंखों में खींच लाए उसे अपनी आंच में, जैसे किसी वक्ता ने वापस से खींच लिए वो अपने अल्फाज हलक से निकलती अपनी आवाज में। आंखों से रेंगती कुछ बूंदें जब उसकी होठों की ओर मुड़ी तो देख उसकी वो मुस्कान चौंक पड़ी। तेज होती हवाओं ने बादलों को बुलाकर धूप को ढक दिया था, जैसे बुझने वाली किसी मध्यम आंच पर किसी ने बड़ी ही बेदिली से पानी के फुहारों को रख दिया था। पैरों में उसके एक कपकपाहट सी हुई जब वक्त ने उसे एक बार फिर से रूबरू कराया कि है उसके साथ एक और जिंदगी जुड़ी।
लेकिन उसने तय कर लिया था, चाहे कुछ भी हो, नहीं बदलने वाली वो अपने फैसले। अगर ऐसी बेमुरव्वत फितरत है इस दुनिया की, तब नसीब ही नहीं होंगी उन्हें उसकी नस्लें। और फिर कर बंद उसने अपनी आंखें, हवा के झोंकों के साथ खुद को छोड़ दिया। समाज के उस डरावने मुखौटे से अपना मुंह मोड़ लिया। नीचे उसकी छिली सांसें बेरुखी से बिछे उन सख्त हाशियों पर लहलुहान थी, जैसे हो कोई परिंदा जो अब फिर से बेफिक्र हो चुका था, क्योंकि पास उसके वापस अपनी उड़ान थी। बड़े ही अफरा तफरी से घने बादलों को चीरती हुई रोशनी सवार उसके बालों को ढूंढ उसका चेहरा रही थी। ऊपर उस छत के आखिरी कोने से टंगी उसकी पहचान, जिसके हो चुके थे अब चीथड़े, चुपचाप शोक में लहरा रही थी।